जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट मलिक गज़नफ़र अब्बास और आपके लिए आज बड़ी इन्फॉर्मेशन की एक न्यूज़ लेकर आया हूँ कि जंड में अल-ख़िदमत मरकज़ पर मोटरसाइकिल के लाइसेंस का इजरा जारी है। तो इसके लिए आपको चाहिए होगा कि 2 अदद आप आईडी कार्ड की कॉपियाँ और अपना ब्लड ग्रुप टेस्ट कराकर यहाँ पर लाएँ कि आपका ब्लड ग्रुप क्या है। इसके अलावा जो लर्निंग की फ़ीस होगी वो ₹515 वसूल होती है। और इसके अलावा एक ₹65 आपसे दूसरी नंबर की फ़ीस वसूल होती है और इसके अलावा जो लाइसेंस की फ़ीस है वो ₹945 है। तो 1 साल की ₹945 होती है, 2 साल की 1395 होती है, ठीक है? और इसके अलावा जो 5 साल की होती है वो ₹2750 है। मान लीजिए जो रकम है, जो इसकी फ़ीसें हैं, वो अपने पास नोट फरमा लें कि इसकी 515, 65 और ₹945 फ़ीस है। इससे ज़्यादा किसी भी दुकानदार को फ़ीस मत दें और अपने पैसे बचाएँ, अपने लिए, अपनी कौम के लिए। शुक्रिया।